तो आज हम बात करेंगे, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। अगर आपके मोबाइल में आवाज़ बहुत ही कम आती हो तो हम देखेंगे प्ले स्टोर में जाके। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। इसमें आपको स्पीकर बूस्टर लिखना है और सर्च मारना है। इसमें मेरे पहले से ही इंस्टॉल है, अगर आपके में नहीं होगा तो इसको इंस्टॉल कीजिए और अपडेट कीजिए। और आप देख सकते हैं ये यूज़ कैसे होता है। ये हमारा खुल गया स्पीकर बूस्ट। इसे यूज़ करना बहुत ही आसान है। ये थोड़ा टाइम लगा रहा है, नेट थोड़ा स्लो चल रहा है सर्वर। ये आप देख सकते हैं, आपको जितना चाहिए उस हिसाब से, और ये पूरा यूज़फुल है। तो थैंक्स। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।